अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तौफीक खान वेलकम करता हूं आपको बची जोन में। दोस्तों, ये जो पेयर न देख रहे हैं आप, इसके 4 बच्चे हैं और मैंने जो है इसकी मटकी निकाली है कि हर जैसे 20 दिन के जब बच्चे हो जाते हैं, इनके पट्टे जो मटकी में 20 दिन के हो जाते हैं, तो आपको मटकी चेक ज़रूर करना चाहिए कि अंदर मटकी में कीड़े तो नहीं पड़ गए या बीटें ज़्यादा तो नहीं हो गई हैं। उससे भी बहुत प्रॉब्लम आ जाती है, आपको साफ़ करनी पड़ेंगी बीटें, वरना मादी तो खुद साफ़ करती है। देखें, इसमें देता है सारी बीटें बाहर फेंक रही थी, तो मैंने सोचा मैं खुद ही निकाल दूँ और इसको साफ़ करूँ। ये मैंने इसकी मटकी बाहर निकाली है, मैंने इसकी मटकी बाहर निकाली है दोस्तों। ये इसके बच्चे हैं, मटकी काफ़ी ख़राब है, अंदर से गंदी हो रही है मटकी, मगर जो है ना मैं निकालता हूँ, बच्चों को भी बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ कि बच्चे इसको कैसे हैं। ये देखें दोस्तों, ये बच्चे इसके माशाल्लाह से बहुत अच्छे बच्चे हैं, हेल्दी हैं, भराई भी अच्छी करते हैं माँ बाप बच्चों को। देखें, 4 बच्चे हैं उसके और बहुत अच्छे से पाले हैं चारों को। ये मैंने एक और बच्चा है फ्रेंड इसका, ये रहा येलो कलर का। एक और ये पट्टे हैं, 4 पट्टे हैं। अब ये मटकी हम देखते हैं, मटकी गंदी बहुत हो रही है, इसको आप कहीं ऐसे झटक के साफ करते हैं, सारी इसको भी गिर जाएगी। अब क्लियर हो गई है तकरीबन, और ज़्यादा और गंदी है तो किसी और चीज़ से भी साफ कर लें इसको। तो दोस्तों, मैंने ये मटकी साफ कर ली है पूरी तरीके से, इसकी अच्छी तरह से झटक के साफ कर लिया। जैसे कि आप देख सकते हैं मटकी बिल्कुल क्लियर हो गई है, सारी मैंने जो है गंदगी निकाल के ये फेंकी है बाहर, ये पड़ी हुई इसकी। और जो है बच्चे जो है ये मैं अब डाल दूँगा, मेरे बच्चे। तो इसका इस वीडियो का जो है मेन मकसद मेरा बताने का ये था आपको कि आप अपनी मछलियाँ चेक करते रहें। आप 20 दिन के बाद से कोई बच्चा स्प्लिट लेग तो नहीं हो रहा, 20 दिन के बाद, इसलिए क्योंकि बड़े बच्चे हो जाते हैं तो उसमें बीटें ज़्यादा हो जाती हैं। अगर वैसे तो शुरू में तो आप ऊपर से ही देखते रहें बच्चों को, के सामने होल से नज़र आ जाते हैं बच्चे के, तो क्या जिंदा है या नहीं है। कैसे सिंगल केज में तो नज़र आ जाते हैं, जैसे सिंगल केज होते हैं ना 1/2 वाले, उसमें नज़र आ जाते हैं बच्चे। तो आप ये देखते रहें इसमें कि है ना कोई बच्चा स्प्लिट लेग तो नहीं है, मर तो नहीं गया है। तो और इसकी बीटों को भी आप जो है चेक करते रहें, कोई मोशन तो नहीं है, गीली तो नहीं हो गई कुलिया, आपकी मछली गीली तो नहीं हो गई है। तो ये सब आपको चेक करते रहना है ताकि आपको आगे परेशानी ना हो। तो दोस्तों, बस ये आज का टॉपिक था वीडियो का कि है ना मटकियों की सफाई। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ी अमान अल्लाह।